नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर हरिजन त्रिवेदी अपने इस YouTube चैनल में एक बार पुनः आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आप लोगों के साथ होम्योपैथी की मदर टिंचर औषधियों का 2 कॉम्बिनेशन बताने जा रहा हूं, जिसके सेवन से आज के समय में इस मौसम में होने वाली सर्दी, खांसी एवं बुखार से छुटकारा पा सकते हैं। आजकल बहुत देखने को मिल रहा है कि लोगों को खांसी हो जा रहा है तो वो छूट ही नहीं रहा है। उसके बाद लगातार उन्हें बुखार सा महसूस होता है और बुखार भी रहता है। कुछ लोगों को बुखार भी रहता है, जिसके कारण वे काफ़ी परेशान रहते हैं। ऐसी परिस्थिति के लिए होम्योपैथिक मदर टिंचर का ये 2 कॉम्बिनेशन बहुत ही कारगर सिद्ध हुआ है। आपसे चर्चा शुरू करने से पहले आपसे अनुरोध है कि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर दे, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसमें पहली औषधि है जस्टिसिया आधा टोडा, दूसरी औषधि है ब्रायोनिया एवं तीसरी औषधि है सेनेगा। इन तीनों औषधियों को आपको समान मात्रा में मिला लेना है। इन तीनों औषधियों के मदर टिंचर को आपको समान मात्रा में एक शीशी में मिलाकर रख लेना है एवं 20 बूंद सुबह, 20 बूंद दोपहर एवं 20 बूंद रात्रि में रोगी को सेवन कराना है। इससे उनकी सर्दी खांसी की समस्या समाप्त हो जाएगी। दूसरे कॉम्बिनेशन में 3 औषधियां हैं, चाइना क्यू, इचिनेशिया क्यू एवं चिराता क्यू। इन तीनों औषधियों को आपको समान मात्रा में मिला लेना है। इसको भी 20 बूंद आधे कप पानी में डालकर सुबह, दोपहर, शाम 3 बार सेवन कराना है। इन 2 कॉम्बिनेशनों के सेवन से आपकी वर्तमान में चलने वाली सर्दी, खांसी, इन्फ्लुएंजा, बुखार की समस्या से छुटकारा मिल जाएगी। आपसे अनुरोध है कि किसी भी होम्योपैथिक औषधि का सेवन करते समय योग्य चिकित्सक की निगरानी में ही दवा का सेवन करें। आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिखकर अवश्य बताइएगा। चलते चलते आपसे अनुरोध है कि आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब अवश्य कर दें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।